بر محمد و آل محمد صلوات. ہم لوگ تھوڑا سا اور آگے بڑھ جائیں, بہت سے لوگ آتے ہیں اور جگہ نہیں ہو جاتی. اعوذ باللہ من الشیطان الرجیم, بسم اللہ الرحمن الرحیم. الحمد للہ رب العالمین, والصلاۃ والسلام علی سید الانبیاء والمرسلین و مولانا ابی القاسم محمد. ثم الصلاة والسلام على اہل بیته الطیبین الطاہرین المعصومین, اما بعد, فقد قال الحکیم فی کتابه المجید و فرقانه الحمید, بسم اللہ الرحمن الرحیم. اعملوا آل داود شکرا وقلیل من عبادی الشکور. صلوات پڑھ دیں. عزیزان محترم, کل بھی میں نے اسی آیت کی تلاوت کی تھی, قرآن مجید کی آیت سورہ سبا کی آیت نمبر 13 میں اللہ تعالیٰ ارشاد فرماتا ہے کہ قلیل من عبادی الشکور, میرے بہت کم ایسے بندے ہیں کہ جو میرا شکر ادا کرتے ہیں. تو یہ جو شکر ادا کرنا ہے, اللہ تعالیٰ یہ فرماتا ہے کہ کم ہیں وہ لوگ کہ جو شکر گزار ہوتے ہیں. اس کا مطلب یہ ہے کہ بہت ضروری ہے کہ ہم یہ سمجھیں کہ ہم کس طریقے سے حقیقی معنی میں اللہ تعالیٰ کا شکر ادا کر سکتے ہیں, یا جو نعمتیں ہمیں عطا ہوتی ہیں, جو نعمتیں ہمیں ملتی ہیں, ہم ان کا شکر گزار کیسے ہو سکتے ہیں, اور شکر نہ کرنے کی وجہ سے جو اخلاقی لحاظ سے ایشوز جو ہیں وہ سامنے آتے ہیں, وہ بھی اسی وجہ سے آتے ہیں کہ یہ اہم ترین جو پرنسپل ہے جس کی طرف قرآن بار بار اشارہ کرتا ہے. بہت زیادہ قرآن کی آیات ہیں کہ جو تشکر اور شکر ادا کرنے کے حوالے سے ہیں. تو اس کا مطلب یہ ہے کہ یہ ان موضوعات میں سے ہے کہ جن پر ہم بڑی گہرائی میں جا کر اس پر ہم غور کریں اور اس مسئلے کو سمجھنے کی کوشش کریں کہ اللہ تعالیٰ بار بار کیوں کہتا ہے کہ تم نعمتوں کا شکر ادا کرو, تم میرا شکر ادا کرو. تو گزشتہ مجلس میں میں نے چند روایات آپ کی خدمت میں پیش کیں, اور میں نے عرض کیا کہ امام سجاد علیہ السلام ہمارے چوتھے امام, وہ فرماتے ہیں کہ فکیف لی بتحصیل الشکر و شکری ایاک یفتقر الی الشکر, کہ میں کس طریقے سے پروردگارہ تیرا شکر ادا کر سکتا ہوں, اس لیے کہ جب میں تیرا شکر ادا کرتا ہوں تو اس کے نتیجے میں مجھ پر ایک اور شکر جو ہے وہ واجب ہو جاتا ہے. تو جب اس طرح کی صورتحال ہے, اس لیے کہ دوسرا شکر اس بات پر کہ اللہ تعالیٰ جب ہمیں کوئی توفیق دیتا ہے, توبہ کرنے کی اللہ تعالیٰ ہمیں توفیق دیتا ہے, تو یہ توبہ ہم بعد میں کرتے ہیں, پہلے اللہ تعالیٰ ہمیں توفیق دیتا ہے, اللہ تعالیٰ ہمارے دل میں یہ جذبہ پیدا کرتا ہے کہ ہم جو ہے وہ اللہ کے حضور توبہ کریں, اپنے گناہوں کی مغفرت جو ہے اللہ تعالیٰ سے طلب کریں. تو توفیق کے بارے میں میں نے کل نسبتاً تفصیل کے ساتھ آپ کی خدمت میں عرض کیا کہ یہ ایک بڑا امپورٹنٹ ایشو ہے اور مومن کی نشانیوں میں سے ایک ہے, مومن کی خصوصیات میں سے ایک یہ ہے کہ اس کو توفیق, اللہ کی توفیق جو ہے اس کو حاصل ہوتی ہے. یہ توبہ کے بارے میں بھی کہتے ہیں کہ یہ ایک قسم کا توبہ کا مطلب ہے, یعنی ریٹرن ہونا, واپس آنا اپنی جگہ کے اوپر. تو جب انسان, کہتے ہیں کہ تین مرتبہ جو ہے وہ اس میں یہ چیز پائی جاتی ہے. ایک یہ ہے کہ انسان پہلے اللہ انسان کے پاس آتا ہے, یعنی اللہ انسان کے پاس آتا ہے وہ کیا کس معنی میں آتا ہے, ابھی آپ نے توبہ نہیں کی لیکن اللہ آپ کے پاس دو مرتبہ آتا ہے. ایک اس لیے آتا ہے کہ آپ کو توفیق عطا کرنے آتا ہے, اس کے بعد اس توفیق کے نتیجے میں آپ توبہ کرتے ہیں.
جب آپ توبہ کرتے ہیں تو پھر آپ جو ہے اللہ پھر آتا ہے اور اس توبہ کو قبول کرتا ہے۔ تو دو مرتبہ اس طریقے سے اس مسئلے کو سمجھنے کی ضرورت ہے کہ جب انسان توبہ کرتا ہے۔ اور آج ایک جگہ بات بھی ہو رہی تھی، کسی صاحب نے کوسچن کیا تھا تو اس کے جواب میں میں نے کچھ کہا تھا، یہاں ساتھ ہی میں شیئر کرتا چلوں کہ اللہ تعالیٰ جو ہے بہت ہی رحمان و رحیم ہے۔ وہ الگ بات ہے کہ ہم زیادہ تر جو اسٹیٹ سے یا ممبر سے ہم جو بات کرتے ہیں وہ زیادہ تر اللہ تعالیٰ کے عذاب کی بات کرتے ہیں، اللہ تعالیٰ کے انتقام کی بات کرتے ہیں، اللہ تعالیٰ کے قہر کی بات کرتے ہیں، لیکن قرآن مجید میں جو رحمت سے ریلیٹڈ آیات ہیں وہ اتنی کوالیٹیٹیولی، اتنی ان میں شدت ہے اور اتنی امپورٹنٹ ہیں کہ ہم ان کو عام طور سے اس طرح سے ٹیک اپ نہیں کرتے ان آیات کو کہ جس طریقے سے ہمیں ان کو کرنا چاہیے۔ اللہ تعالیٰ یہ کہتا ہے کہ ان اللہ یحب التوابین، اللہ تعالیٰ محبت کرتا ہے توبہ کرنے والوں سے۔ توبہ کرنے والوں سے نہیں، یہ سپرلیٹیو ڈگری یہاں پر استعمال ہوئی ہے، بلکہ یہ صیغہ مبالغہ ہے، ایگزیجریشن ہے اس کے اندر، توابین کے اندر، یعنی جو لوگ بہت زیادہ توبہ کرتے ہیں۔ یعنی بہت زیادہ توبہ کون کرتے ہیں؟ بہت زیادہ توبہ وہی لوگ کرتے ہیں جو بہت زیادہ گناہ بھی کرتے ہیں۔ یعنی اس کا مطلب یہ ہے کہ اگر کوئی شخص گناہ کرتا ہے اور اس کے بعد وہ دوبارہ توبہ کرتا ہے، پھر وہ گناہ کرتا ہے، پھر وہ توبہ کرتا ہے، تو اللہ تعالیٰ کو یہ بھی بہت پسند ہے۔ اللہ تعالیٰ محبت رکھتا ہے ان سے کہ جو گناہ کر کے اس کو فراموش نہیں کر دیتے، بلکہ وہ توبہ کرتے ہیں اللہ تعالیٰ کے حضور۔ اور اللہ تعالیٰ جو بہت زیادہ توبہ کرنے والے ہیں، آپ غلطی کرتے ہیں، مسٹیک کرتے ہیں اور پھر اللہ تعالیٰ کی طرف رجوع کرتے ہیں، آپ شرمندگی کا اظہار کرتے ہیں، تو یہ اللہ تعالیٰ کی رحمت ہے، اللہ تعالیٰ کی محبت ہے اپنے بندوں سے۔ اور ایک قرآن مجید کی آیت ہے کہ جب کبھی ہم اس تفصیل کے ساتھ اس بات پر گفتگو کریں گے کہ ہماری خلقت کا، ہماری کریشن کا جو ہے وہ آبجیکٹیو کیا ہے، تو آبجیکٹیو آف کریشن بڑا امپورٹنٹ ایشو ہے اور ہمیں پتہ ہونا چاہیے۔ جب اللہ تعالیٰ کہتا ہے افحسبتم انما خلقناکم عبثا، کیا تم یہ سمجھتے ہو کہ ہم نے تمہیں جو ہے وہ بغیر پرپز لیس تمہیں جو ہے ہم نے خلق کیا ہے، یعنی تمہیں ہم نے جو کریٹ کیا ہے کیا اس کے پیچھے ہمارا کوئی مقصد نہیں ہے، کیا اس کے پیچھے ہمارا کوئی پرپز نہیں ہے؟ تو یہ جاننا ضروری ہے کہ اللہ تعالیٰ کا پرپز کیا ہے، اللہ تعالیٰ کا ہدف کیا ہے، کیونکہ اس مقصد کو جانے بغیر ہم خود اس راستے کو طے نہیں کر سکتے جب تک ہمیں اس مقصد کا اور اس آبجیکٹیو کا جو ہے ہمیں پتہ نہ چلے۔ تو اللہ تعالیٰ ایک مقام پر قرآن مجید میں جو مختلف سٹیجز پہ اللہ تعالیٰ یہ بتاتا ہے کہ ہماری خلقت کا مقصد کیا ہے، ایک مقام پر اللہ تعالیٰ یہ فرماتا ہے قرآن میں کہ میں نے تمہیں اس لیے خلق کیا ہے، اور تمہارا مقصد پھر کیا ہے کہ ما خلقت الجن والانس الا لیعبدون، یہ ہے ہماری خلقت کا مقصد۔ ایک ہے اللہ کی خلقت کا، یعنی اللہ تعالیٰ نے جو خلق کیا ہے تو اللہ تعالیٰ کے مد نظر کیا چیز تھی کہ اللہ تعالیٰ نے مجھے اور ہمیں کیوں خلق کیا ہے، اور دوسرا کوسچن یہ ہے کہ جب ہمیں خلق کر لیا ہے اللہ تعالیٰ نے، جو بھی اللہ کا مقصد ہو، تو سوال یہ ہے کہ میری خلقت کا مقصد کیا ہے، اب مجھے کیا کرنا ہے، اب میری کیا ذمہ داری ہے۔ تو ان دونوں چیزوں کو جب تک آپ جدا نہیں کریں گے اس وقت تک ہم اس کو ہو سکتا ہے مکس اپ کریں اور مسائل کو صحیح طرح سے نہ سمجھ سکیں۔ تو اللہ تعالیٰ نے کیوں خلق کیا ہے اس کا الگ جواب ہے، اور جب اللہ تعالیٰ نے خلق کر دیا ہے ہمیں تو اب خلق ہونے کے بعد ہماری کیا ذمہ داری ہے، ہمارے کیا آبجیکٹیوز ہیں۔ اللہ تعالیٰ کہتا ہے کہ میں نے جن و انس کو خلق نہیں کیا مگر عبادت کے لیے، لیکن یہ جو مقصد ہے یہ ایک مڈل پرپز ہے، لیکن الٹیمیٹ پرپز اللہ تعالیٰ کہتا ہے۔ اور یہ بڑی عجیب آیت ہے اور اس میں بڑی گہرائی ہے کہ جس پر میں ابھی تو نہیں جاؤں گا تفصیل سے۔ اللہ تعالیٰ یہ کہتا ہے میں نے اس لیے تمہیں خلق کیا ہے، اور تمہارے مقصد تمہارا یہ ہونا چاہیے کہ تم زیادہ سے زیادہ اپنی زندگی میں اللہ کی رحمت کو سمیٹ سکو، تو اللہ کی رحمت کو حاصل کر سکو۔ اللہ تعالیٰ کہتا ہے ایک آبجیکٹیو یہ ہے کہ میں تمہیں اپنی رحمت سے نوازوں، یہ ہے ہدف خلقت، یہ ہے مقصد۔ اور دیکھیں اللہ تعالیٰ جب رحمت اپنی عنایت عطا کرتا ہے،
हमारी रहमत में और अल्लाह ताला की रहमत में हमारे अंदर भी रहम का जज्बा होता है, हम भी दूसरे के लिए जो है रहमदिली का इजहार करते हैं। अल्लाह ताला के बारे में भी हमारा ये तसव्वुर है कि वो रहमदिली का इजहार करता है, लेकिन अल्लाह ताला जो है वो ऐसा नहीं है। हमारे सिलसिले में ये है कि फ़र्ज़ करें कि एक शख्स को हम देखते हैं जो नीडी है, नीडफुल है, जिसको हमारी ज़रूरत है, जो वल्नरेबल है, हम उसको देखते हैं तो हमारा कल्ब जो है मुतासिर होता है। जब हमारा कल्ब मुतासिर होता है, उसके ऊपर असर होता है, तो हमारे दिल में ये तड़प पैदा होती है कि हम उसकी मदद करें। तो दरअसल हम उसकी मदद नहीं कर रहे होते, दरअसल हम अपनी मदद कर रहे होते हैं। इसलिए कि अगर हम उसकी मदद नहीं करेंगे तो हम खुद परेशान हो जाएंगे कि हमने उसकी मदद क्यों नहीं की। तो अल्लाह ताला के सिलसिले में ऐसा नहीं है। अल्लाह ताला के सिलसिले में यह है कि अल्लाह ताला ये कहना चाहता है कि मेरी रहमत जो है वो हमेशा जारी और सारी है। यानी ये नहीं है कि आप कोई अच्छा काम करेंगे तो मैं इनिशिएट करूंगा और मैं रहमत भेजूंगा, यानी पहले तुम मुझे मुतासिर करोगे और जब मैं मुतासिर, इसका मतलब वो अल्लाह की ज़ात नहीं हो सकती। यानी जो चीज़ मुतासिर हो जाए इसका मतलब ये है कि वो मोहताज है और अल्लाह ताला मोहताज नहीं हो सकता। तो असल चीज़ ये है कि अल्लाह ताला ये कहता है कि इस कायनात में हर जगह पर मेरी रहमत जारी और सारी है, लेकिन हमने अपने अमल से, जो प्रॉब्लम है वो रेसिपिएंट की तरफ से है, प्रॉब्लम जो है वो रिसीविंग एंड की तरफ से है। हमने अपने अमल के जरिए से, हमने अपने आमाल के जरिए से अल्लाह ताला की उस रहमत को जो ऑलरेडी इस कायनात में जारी और सारी है, हमने उसको हासिल करना है। सलावत पढ़ दीजिए एक मरतबा। अल्लाह ताला का इंतकाम भी इसी तरह से है। ऐसा नहीं है कि अल्लाह ताला एकदम गुस्से में आता है जैसे हम गुस्से में आते हैं, बल्कि अल्लाह ताला कि जब आप अल्लाह ताला की रहमत से दूर हो जाते हैं तो अल्लाह ताला की रहमत से दूर होना ही दरअसल अल्लाह का इंतकाम है। तो ये चीज जो है हमने इसको देखते हैं कि जब हम तौबा करते हैं, तो कल मैंने आपकी खिदमत में अर्ज किया कि उस्ताद मुताहरी फरमाते हैं कि एक चीज है तौबा करना या शुक्र अदा करना। लफ्ज़ हैं शुक्र के जो हम अदा करते हैं कि परवरदिगारा तेरा शुक्र है, लेकिन हमारा दिल उसके साथ शायद ना हो, हमारा कल्ब शायद उसके साथ ना हो। तो लफ्ज़ शुक्र में और हकीकत शुक्र में तफरीक करने की ज़रूरत है। और लफ्ज़ तोबा में, यानी हम कहते रहें कि अस्तग़फिरुल्लाह रब्बी वातूबु इलैह, या हम जो है अल्लाह ताला से जो है माफ़ी मांगते रहें, लेकिन हम जबान से माफ़ी मांग रहे हैं लेकिन हमारा दिल साथ नहीं है, हम उस तरह से कमिटेड नहीं है। जब इंसान तोबा करता है तो उसमें एक मिनिमम उसके अंदर जो है वो क्राइटेरिया है, और वो ये है कि कम से कम हम ये कहें कि हम दोबारा उसको रिपीट नहीं करेंगे। उसी जगह पर तोबा हो सकती है, वरना तो तोबा नहीं हो सकती। अगर हमारे दिल में ये हो कि अल्लाह ताला जो है वो हम तोबा कर रहे हैं लेकिन फिर हम इसको रिपीट करेंगे, तो इसका मतलब है कि ये तोबा नहीं हो सकती। अब यहाँ पर उस्ताद मुताहरी ये कहते हैं कि जिसके बाद वो कहने के बाद तफसील नहीं देते, लेकिन मैंने उसके ऊपर गौर किया है कि वो कहना क्या चाहते हैं। वो कहते हैं फर्ज करें कि आप तस्बीह पढ़ रहे हैं, अब आप तस्बीह पढ़ रहे हैं और तोबा की तस्बीह पढ़ रहे हैं, अस्तगफार की तस्बीह पढ़ रहे हैं। आपको पता है कि जो है वो अस्तगफार की तस्बीह जो है वो क्या कहते हैं, लोग पढ़ते हैं और हम भी पढ़ते हैं, सारे पढ़ते हैं। तो वो कहने लगे कि ये जो है ना वो अल्फ लफ्ज़ तोबा है, ये हकीकत है तोबा नहीं। अगर आपने दिल से आपने ये तय नहीं किया कि आज के बाद जिस चीज़ की मैं तस्बीह पढ़ रहा हूँ जिस गुनाह के लिए कि उसको अल्लाह ताला माफ़ कर दे, अगर मैं फिर ये सोचता हूँ कि मैं इसको फिर अंजाम दूंगा इस गुनाह को, तो इसके बाद जो है वो उसका फिर कोई फ़ायदा नहीं है हमें। तो यहाँ पर आके आयतुल्लाह मुताहरी कहते हैं कि ऐसी, बहुत तवज्जो कीजिएगा, ऐसी तस्बीह पढ़ने से ना पढ़ना बेहतर है। ये क्या मतलब इसका, क्या कहना चाहते हैं कि ऐसी तस्बीह पढ़ने से कि जिसमें इंसान हकीकतन अस्तगफिरुल्लाह नहीं कह सकता, उससे बेहतर है कि ना पढ़े। फौरन हमारे जहन में ये आता है कि बहरहाल एक आदमी तस्बीह तो पढ़ ही रहा है ना, चाहे वो दिल से नहीं भी पढ़ रहा, तो हो सकता है कल को वो दिल से पढ़ने लगे, तो हम उसको क्यों रोक रहे हैं। लेकिन ये एक खास सर्कमस्टांसिस में ऐसा कहा जाता है। इसका ये मतलब नहीं है कि आयतुल्लाह मुताहरी ये कहना चाहते हैं कि आप कभी भी ये काम ना करें। जैसे हमने बात की कि नमाज आदतन नहीं पढ़नी चाहिए, लेकिन अगर आपको आदतन भी पढ़ रहे हैं तो पहले आपको एक चीज़ की आदत पड़ेगी, तो इसके बाद हो सकता है कि आप उसको उसकी रूह के साथ भी पढ़ना शुरू कर दें। तो लिहाजा ये कोई आपस में चीज़ें कॉन्ट्राडिक्ट नहीं करती, लेकिन दरअसल
प्रॉब्लम कहां पे आती है जो मैंने अपने तौर पर सोचा है वो ये है कि अगर आप सिर्फ लफ्जों की हद तक और आदत की हद तक तस्बीह पढ़ रहे हैं, हमें हत्ता नमाज के बाद तस्बीह हमारे हाथ में होती है, हमें खुद भी पता नहीं होता कि वो तस्बीह खत्म कब होगी। ऐसे ही होता है ना कि मसलन हमें यही नहीं पता कि हमें इतनी रटी हुई है कि अल्लाह अकबर कहा, सुभान अल्लाह कहा, अल्हम्दुलिल्लाह कहा और तस्बीह खत्म होगी, और उसके बाद हमें एकदम पता चला कि हमने तो तस्बीह खत्म भी कर ली, तो हम पूरी तवज्जो के साथ जो है वो हम तस्बीह नहीं पढ़ते। तो असल में इसमें प्रॉब्लम ये आती है कि इंसान जब सही तरह से तस्बीह नहीं पढ़ता, तौबा नहीं करता, तो वो क्यों खतरनाक है उससे कि इंसान तस्बीह ना पढ़े। इसलिए कि जब इंसान तस्बीह नहीं पढ़ता तो उसके जहन में कम से कम ये होता है कि मैंने एक गुनाह किया हुआ है और मुझे उसकी तौबा करनी चाहिए। लेकिन जब आप इस किस्म की तस्बीह पढ़ते हैं कि जिसके अंदर रूह मौजूद नहीं होती, तो फिर आप ये समझ बैठते हैं कि आपने जो गुनाह किया था वो अल्लाह ताला ने जो है वो माफ कर दिया। सलावत पढ़ दीजिए एक मरतबा, तो हमने कल की मजलिस में कहा कि इमाम सज्जाद अलैहिस्सलाम की रिवायत के आपकी रिवायत के कॉन्टेक्स्ट में हमने ये कहा कि तीन लेवल्स होते हैं शुक्र के। एक का ताल्लुक हमारी अकल से है, एक का ताल्लुक हमारी मार्फत से है, और एक का ताल्लुक हमारे कल्ब से है, और एक का ताल्लुक हमारे अमल से है। तो हमने कहा कि मार्फत का जो पहलू है, जो अकल का पहलू है, उसमें तीन उसके रुकन हैं, एक उसके तीन पिलर्स हैं। एक उसका ये है कि हम खुद नेमत को पहचानें, हमें नेमत का तस्वुर होना चाहिए कि वाकई ये एक ब्लेसिंग है अल्लाह ताला की तरफ से, ये एक हमारे लिए ऐसी नेमत है कि जिससे हम फ़ायदा उठाते हैं। तो अगर हमें यही ना पता हो कि इसकी अहमियत क्या है, अगर हमें उसका सही तस्वुर ना हो, आप देखें कि उसके नतीजे में कितने हौलनाक नतीज सामने आते हैं। अब आप करबला के वाकयात को देख लें कि इमाम हुसैन अलैहिस्सलाम के मुकाबले में जो लश्कर यजीद था और जो लोग जो हैं वो इमाम हुसैन अलैहिस्सलाम को कत्ल करने के दरपे थे, और जिन्होंने ये जुल्म सितम और सफाकियत का जो मुजाहरा करबला के मैदान में किया, आप देखें कि एक वाज़ेह तौर पर हमें ये नज़र आता है कि क्या इमाम हुसैन अलैहिस्सलाम क्या एक नेमत नहीं है, क्या वो ब्लेसिंग ऑफ गॉड नहीं है, क्या वो अल्लाह ताला की रहमत के मज़र नहीं थे। लेकिन उस लश्कर में या उन अफराद में सबसे बड़ी प्रॉब्लम क्या थी, वो ये थी कि उनको इस नेमत का इदराक नहीं था, उनको इस नेमत का सही तसव्वुर नहीं था, उनको इस नेमत का सही एहसास नहीं था। अगर उनको इस नेमत का एहसास होता तो दूसरे मरहले में एक और मसला आता कि जो हमसे रिलेटेड है कि अब हम इस नेमत से इस्तफादा कैसे करें, अब इस नेमत से फायदा कैसे उठाएं। तो चूंकि वो पहले ही मरहले में फेल हो गए थे, जिसके नतीजे में आपने देखा कि करबला जैसा वाकया जो है वो पेश आया। सलावत पढ़ दीजिए एक मरतबा, को पहचान ना पहचानने के नतीजे में जो है और शुक्र अदा ना करना, ये सिर्फ सिंपल जबान का खेल नहीं है, ये शुक्र ना करने के बड़े खतरनाक नताइज इंसान की जिंदगी में आते हैं। और अखलाकी लिहाज से इंसान के, यानी अखलाकी लिहाज से तरक्की के या अखलाकी फजाइल जो इंसान हासिल करता है अपनी जात के लिए, उसके अल्लाह ताला सारे रास्ते बंद कर देता है अगर इंसान के अंदर जो है ये शुक्र की सलाहियत ना पाई जाती हो, अगर इंसान जो है वो थैंकफुल ना हो दूसरों का अपनी जिंदगी में। तो तीन इसके मरहले थे। एक जो है वो ये कि हम नेमत को पहचाने, जब नेमत को पहचान लिया तो हमें ये भी पता होना चाहिए कि हम नेमत से कैसे इस्तफादा करें। हो सकता है नेमत का हमें पता हो लेकिन हमें यही नहीं पता, मैंने जैसे कुरान की मिसाल दी कि कुरान हमारे लिए नेमत है, लेकिन कुरान जो है सिर्फ तलावत करने की हद तक, सिर्फ सवाब की हद तक जो है, या सिर्फ जो है शादियों में जहेज में देने की हद तक जो है, इसका मतलब है कि हमने इस नेमत से इस्तफादा करना नहीं सीखा, इस नेमत से हमने अपनी जिंदगी के मसाइल को हल करना नहीं सीखा। कुरान मजीद में कदम कदम पर जो है वो ऐसे रहनुमा उसूल मौजूद हैं
कि जो हमारी अमली जिंदगी में फायदा दे सकते हैं, जो हमारी फिक्री सलाहियत को बढ़ाते हैं, जो हमारे ईमान की ताकत में इजाफा करते हैं, जो हमारे अमल को बेहतर बनाते हैं, जिससे हमारा हार्ट एनलाइटन होता है। तो इसका मतलब यह हुआ कि नेमतें सारी मौजूद हैं हमारे पास, लेकिन नेमत से हम इस्तफादा कैसे करें वो हमारे लिए हो सकता है कि प्रॉब्लम हो। और तीसरी चीज ये है कि नेमत के जरिए से नेमत देने वाले तक पहुंचना, ये सबसे इंपॉर्टेंट पहलू है जिसको हम मुनइम कहते हैं। वो कि जो आपको नेमत अता कर रहा है, जो नेमत आपको दे रहा है। बहुत सी जगह पर ऐसा होता है कि इंसान नेमत को भी जानता है, नेमत से इस्तफादा भी कर सकता है, लेकिन जिसने आपको ये नेमत दी है आप उसको फरामोश कर देते हैं। हमारी आम जिंदगी में भी होता है कि कोई शख्स जहमत करता है, कोई शख्स कोशिश करता है, और कोई शख्स जो है वो खिदमत करता है, लेकिन उसकी खिदमत को याद रखा जाता है, लेकिन जिसने वो खिदमत की थी उसको फरामोश कर दिया जाता है। तो ये जो थैंकलेस एटीट्यूड है इसको हमें एड्रेस करने की जरूरत है। तो जब हम आगे बढ़ते हैं कि आम हालात में हमारे लिए जरूरी है कि हम उस नेमत देने वाले तक पहुंचने की कोशिश करें, ना खुद नेमत की अहमियत है ना दूसरी चीजों की अहमियत, ये है कि जो आपको वो नेमत दे रहा है आप उस तक पहुंचने की कोशिश करें कि आप उसको अप्रिशिएट करें, आप उसको एडमायर करें, आप उसका थैंक यू करें, ताकि जो है वो ये सिस्टम। अब जब अल्लाह की बारी आती है, ये तो हम आम लोगों के बारे में बात कर रहे थे कि अगर कोई हमें हमारी मदद करता है, कोई हमारी जरूरत को पूरा करता है, तो हम जो है उसको अप्रिशिएट करते हैं, उसका शुक्र अदा करते हैं। अल्लाह ताला कहता है मैंने तुम्हारी फितरत में ये चीज़ रखी है कि तुम जब भी तुम्हें कोई तुम पर एहसान करे तो तुम उस एहसान का बदला एहसान, ये जो है ना हल जजाउल एहसान एहसान, कि क्या एहसान का बदला एहसान के अलावा कुछ हो सकता है, ये हदीस के अल्फाज भी हैं। तो इसका मतलब यही है कि इसका मतलब अल्लाह ताला ने हमारी फितरत में ये रखा है कि अगर आप मुझ पर एहसान करेंगे तो मैं भी आप पर एहसान करूंगा, यानी मुझे भी चाहिए कि आपको मैं अप्रिशिएट करूं। लेकिन अल्लाह के सिलसिले में एक कदम और आगे बढ़ने की जरूरत है, और वो ये है कि जब हम ये कहते हैं कि ये नेमतें अल्लाह की तरफ से हमें दी गई हैं और ये ब्लेसिंग्स ऑफ गॉड हैं, तो उसके लिए ये तसव्वुर होना ज़रूरी है। गौर कीजिएगा कि हम अकल की बात कर रहे हैं और मार्फत की बात कर रहे हैं, अवेयरनेस की बात कर रहे हैं कि अकली लिहाज से हमें शुक्र अदा कैसे करना है। तो ये ज़रूरी है कि हम ये कहें कि ये चीज़ जो हमारे पास पहुँची है वो सिर्फ और सिर्फ अल्लाह की तरफ से पहुँची है। और बीच में जो भी जिनके जरिए से हमें वो दे, जहर अल्लाह ताला डायरेक्ट तो आके हमें कुछ चीज़ नहीं देता ना, कोई ना कोई वास्ता होता है, वसीले के हम वैसे ही बहुत ज्यादा कायल हैं। तो वसीला वास्ता ये जो मींस होते हैं, इन मींस के बारे में और वसीले के बारे में जो अहम तरीन इशू है शुक्र के हवाले से, वो ये है कि इंसान जो है वो अल्लाह ताला की तरफ से है, यानी अल्लाह ताला की कायनात में इरशाद होता है कि ये जो अल्लाह ताला ने सिस्टम बनाया है इस कायनात का, वो अल्लाह ताला कहते हैं ये सारी चीज़ें जो कायनात में हैं वो मुसख़र हैं मेरी। ये देखिए लफ्ज़ तस्खीर इस्तेमाल किया है, वह शम्सो वल कमरो वल नजूमो मुसख़रातिन बिअम्रही, कि ये सूरज, ये चांद, ये सितारे, ये सारे सारे जो है मेरे मुसख़र हैं। फिर मैंने हज़रत सुलेमान को ये हवा जो है मैं उनकी तस्खीर में मैंने, ये जो तस्खीर का लफ्ज़ है, कभी हमने इस पर गौर किया कि कुरान कितनी गहराई में जाकर जो है अपने और मखलूक के दरमियान राब्ते की बात करता है। अल्लाह ताला कहता है ये जो कायनात का मेरे साथ राब्ता है ये मजबूरी का राब्ता नहीं है, ये मैंने फोर्स नहीं किया है कि लोग मेरे सबमिसिव हों, ये तस्खीर का राब्ता है, ये मुसख़र होने का राब्ता है। याद रखिएगा जब ये मुसख़र होने का लफ्ज़ इस्तेमाल होता है कि जिसको हम सब्जुगेट कहते हैं या हम जो है उसको सबसर्वियंट कहते हैं, तो इसके अंदर मजबूरी का पहलू नहीं होता, बल्कि जिस तरीके से एक आशिक जो है वो मशहूर हो जाता है, वो मजबूर नहीं होता आशिक लेकिन वो मशहूर हो जाता है, एक तालिब इल्म जो है वो उस्ताद के मुकाबले में जो है वो मशहूर हो जाता है, यानी उसकी तस्खीर में, यानी उसके सामने सबमिसिव हो जाता है। तो ये कायनात जो है इस तरह से अल्लाह ताला के साथ राब्ता पैदा करती है। ये चीज़ इंपॉर्टेंट है कि जब भी हम
किसी जरिए को देखें, जब भी किसी वसीले को देखें कि जिसके जरिए से हम तक कोई नेमत पहुंचती है, तो हमें ये कहा गया है रिवायात में कि हम सबसे पहले अल्लाह का शुक्र अदा करें और फिर उस वास्ते का शुक्र अदा करें। नारे हैदरी, हैदरी, मोहम्मद वाले मोहम्मद बुलंदर सलावत। जो वसीला है या वास्ता है या मीन्स है जिनके जरिए से, मतलब फर्ज करें आपके जरिए से मुझ तक कोई चीज पहुंचती है, आप मेरी कोई मदद करते हैं, मेरे पे कहीं से पैसे आते हैं मेरे पास, तो मैं आपका शुक्र अदा करने से पहले अल्लाह का शुक्र अदा करूं। ये हैं वो एटिकेट्स जिनको सीखने की जरूरत है। और कुरान ये बताना चाहता है कि ये जो वसीले होते हैं, जो मीन्स होते हैं, ये चूंकि करीब होते हैं, महसूस होते हैं, हमें नजर आ रहे होते हैं, तो हमें ना जो असल ताकत है अल्लाह की जात की, जो मुसब्बिबुल असबाब है, हमें वो नजर नहीं आता। हम मसलन जब मेडिसिन खाते हैं तो हमें मेडिसिन नजर आती है कि ये वसीला है हमारी बीमारी को दूर करने का, लेकिन जो हकीकी माना में शिफा देने वाला है, कि जो असल में हीलर है, हम उसको फरामोश कर देते हैं। तो ये तसव्वुर जो है बहुत जरूरी है कि अगर हमने एक लम्हे के लिए किसी भी चीज को हमने इंडिपेंडेंट हैसियत दे दी, याद रखिएगा, अगर हमने उसको इंडिपेंडेंट हैसियत दे दी, तो इसका मतलब यह है कि हम शिर्क में दाखिल हो चुके हैं। लिहाजा जब तक हमें यह पता ना चले कि हर चीज के पीछे हम मुसब्बिबुल असबाब को देखने के काबिल हों, कि ये अल्लाह की कुव्वत है, ये अल्लाह का इज़्न है, ये अल्लाह की इजाजत है, और अल्लाह के जरिए से ये सारा काम जो है वो हो रहा है। और यही वजह है कि अल्लाह ताला कुरान मजीद में फरमाता है, वबरजू लिल्लाह अलवाहिद अलकहार, क़यामत के दिन जो है हर चीज अल्लाह के सामने जाहिर होगी। इसका क्या मतलब है? अल्लाह ताला कहता है कि मेरी जात, मेरी ताकत तुम्हारे लिए छुपी हुई है, तुम यहां पर मुसब्बिबुल असबाब को नहीं देखते, इसलिए कि दुनिया में इतने वसीले हैं, इतने राबते हैं, कि तुम उनमें इतना खो जाते हो कि तुम मुझे फरामोश कर देते हो। अगर कोई तुम्हारी मदद करता है, अगर तुम तवक्कुल करना चाहते हो, तो तुम्हारे जहन में फौरन आता है कि फला शख्स जो है उसके पास मकाम भी है, उसके पास दौलत भी है, उसके पास ताकत भी है, वो मुझे मुश्किल से निकाल सकता है, वो मेरा दोस्त है। तो ऐसा बहुत कुछ इस दुनिया में होता है। अल्लाह ताला कहता है कि ये जो असबाब हैं, ये हमें इन असबाब में इतना खो जाते हैं कि अल्लाह ताला कहता है कि तुम मेरी जात को फरामोश कर देते हो। तो इस दुनिया में मुसब्बिबुल असबाब को वो लोग देखते हैं कि जो साहिबाने इरफान होते हैं, जो साहिबाने बसीरत होते हैं, वो अल्लाह ताला की जात को हर हकीकत के पीछे देखते हैं। अल्लाह ताला कहता है क़यामत में ऐसा नहीं होगा, क़यामत में ये जो असबाब हैं ये सारे के सारे पीछे चले जाएंगे जो इस दुनिया में मौजूद हैं, और मेरी कुदरत को लोग देखेंगे, मेरी ताकत को लोग देखेंगे, और क़यामत में उनको पता चलेगा कि दुनिया में भी हर चीज का मुसब्बिबुल असबाब जो है वो मैं था। सलावत पढ़ दीजिए एक मर्तबा। तो बड़ी एक खूबसूरत रिवायत है जो मैं आपके सामने रखना चाहता हूं कि मौल्ला हनीस नामी शख्स हमारे छठे इमाम के पास आया, इमाम जाफर सादिक अलैहिस्सलाम के पास। उसने किसी सफर पे जाना था, ट्रेवल करना था, और इमाम के पास आया, और इमाम से उसने जो भी कुछ कहा होगा या नहीं कहा होगा, इसके बाद उनसे मुलाकात की, और मुलाकात के बाद वो शख्स जो है वो जब वापस जाने लगा तो इमाम अलैहिस्सलाम ने उसको एक बात कही, और इमाम ने कहा कि एतज़िर बिल्लाह युअज़्ज़िस का, कि तुम अल्लाह से इज्जत तलब करो, अल्लाह ताला तुम्हें इज्जत अता करेगा। तुम अगर रिस्पेक्ट चाहते हो, तुम अगर डिग्निटी चाहते हो, अगर तुम इज्जत चाहते हो, तो वो अल्लाह से तलब करो, अल्लाह तुम्हें वो इज्जत जो है अल्लाह तुम्हें देगा। अब यहाँ पर हमें नहीं पता कि वो क्या राज था कि इमाम अलैहिस्सलाम ने क्यों ये बात कही उससे, वो क्या चाहता था। कहीं ऐसा तो नहीं कि वो इमाम के जरिए से एक इज्जत बनाना चाहता था, कुछ ऐसी बात हो सकती हो, लेकिन रिवायत में ये चीज मौजूद नहीं। जब इमाम ने ये कहा तो उसने ये जवाब दिया कि मौल्ला ने कि यबना रसूलल्लाह,
किस तरीके से मैं ये काम करूं, मैं किस तरह से अल्लाह ताला से इज्जत तलब करूं। इमाम अलैहिस्सलाम का बड़ा अजीब जवाब है। इमाम ये फरमाते हैं कि या मौल्ला खिफ अल्लाह, कि तुम पहली बात तो ये है कि तुम अल्लाह से खौफ खाओ, और अल्लाह से अगर तुम खौफ खाओगे तो पूरी दुनिया तुमसे खौफ खाने लगेगी। ये रिवायत के अल्फाज हैं, और हम अगर इस पर गौर करें तो हो सकता है हम जल्दी से इसको सुन के गुजर जाए, लेकिन इसके अंदर बड़ी पोटेंशियल है, बड़ी इसके अंदर अहमियत है कि हम इन पूरे करबला के वाक़े को भी अगर हम देखें कि मक्का और मदीना से मक्का और मक्का से करबला तक और करबला से फिर कूफा और कूफे से शाम तक के इस सफ़र में आप ये देखें कि ये दुश्मन जो है, ठीक है कि उसने जुल्म और बर्बरियत का मुजाहरा किया, लेकिन हर मकाम पर दुश्मन खौफ का शिकार था। ये किसी मकाम पे हमें नजर नहीं आता कि दुश्मन इमाम हुसैन से और लश्कर हुसैनी से खौफ ज़दा नहीं था, इसलिए कि अल्लाह ताला ने, ये अल्लाह ताला की सुन्नत है, ये अल्लाह ताला की रविश है, ये अल्लाह ताला की ट्रेडिशन है इस कायनात पे। अल्लाह ताला ये कहता है कि अगर तुम मुझसे खौफ खाओगे तो न सिर्फ ये कि तुम किसी से खौफ नहीं खाओगे बल्कि हर दूसरा शख्स तुमसे खौफ खाएगा। फरमाते हैं कि अगर तुम मुझसे मांगोगे और मैं तुम्हें कुछ अता करूंगा तो मैं इसको ज्यादा दोस्त रखता हूं, मैं इसको पसंद करता हूं कि तुम मुझसे कुछ मांगो और मैं तुम्हारी मदद करूं, इससे कि तुम मुझसे कुछ ना मांगो और मैं तुम्हारी मदद ना करूं, तो मुझे ये चीज अच्छी नहीं लगती। बल्कि अगर तुम मुझसे मांगोगे और मैं तुम्हारी मदद करूंगा तो मुझे ये चीज अच्छी लगती है। लेकिन इसके बाद इमाम अलैहिस्सलाम फरमाते हैं महमा अजरल्लाह लकुम मिन शैन अला यदी, अगर अल्लाह ताला कोई चीज, मैं जो तुम्हें देता हूं वो अल्लाह ताला मेरे हाथों से कोई चीज तुम्हें दिलवाता है, बहुत तवज्जो कीजिएगा अल्फाज पे, अगर अल्लाह ताला मेरे जरिए से कोई चीज तुम्हें दिलवाता है तो फल महमूदो लिल्लाह है, तो तुम सबसे पहले हम्द करो अल्लाह की, सबसे पहले तारीफ करो अल्लाह की, इसके बाद तुम मेरी तारीफ करना, इसके बाद तुम मुझे अप्रिशिएट करना। यही वजह है कि अल्लाह ताला फरमाता है कि मैंने तुम्हें खल किया लेकिन तुम इबादत किसी और की करते हो, मैंने तुम्हें रिस्क दिया लेकिन तुम रिस्क जो है किसी और से मांगते हो। तो ये चीज़ जो है इस हवाले से इम्पॉर्टेंट है कि हम शुक्र के मसले को अकल के एतबार से और अपनी फिक्र के एतबार से जो है हम समझने की कोशिश करें। तो यहाँ पर जो चंद मिसालें मैं आपकी खिदमत में रखना चाहता हूँ कि आप ये देखिए कि तारीख की ये जो मिसालें हैं ये हमारे लिए कितनी इम्पॉर्टेंट हैं, और ये जो हम थैंकफुलनेस की बात करते हैं ये, और इसके बाद फिर बोल मुख्तसर सा मैं चाहूँगा कि आपकी खिदमत में अर्ज़ करूँ कि ये कल्ब का शुक्र क्या होता है। आप ज़रा दो मिनट के लिए खुद सोचें कि हमें ये तो समझ आता है जबान से शुक्र कैसे करना है, ये भी हमें समझ आ गया कि अक्ल का शुक्र क्या होता है, लेकिन ये कल्ब का शुक्र क्या होता है, बड़े सोचने की बात है, अजीब सी बात है कि हम दिल के साथ क्या करें कि ये अल्लाह ताला का शुक्र अदा करें। तो इसके ऊपर मैं चाहता हूं थोड़ी सी बात करूं कि जो बहुत इंपॉर्टेंट है हमारे लिए। लेकिन सबसे पहली मिसाल जो कुराने मजीद में मिलती है कि जिस वक्त आसिफ बिन बरखिया जब वो पलक झपकने में मलके बिलकीस का तख्त लेकर आया, तो जाहिर है कि ये बड़ी हजरत सुलेमान को जो अल्लाह ताला ने ये कुव्वत अता की या जो उनके सल्तनत में ये अफराद मौजूद थे कि इनके पास जो है इसमें आज़म मौजूद था या जो भी उनके पास जो है सलाहियत मौजूद थी, तो हजरत सुलेमान जो है वो बहुत ज़्यादा उनमें गुरूर भी पैदा हो सकता था, उनमें तकब्बुर भी पैदा हो सकता था कि मेरी ताकत का ये आलम है, मेरी कुदरत का ये आलम है। लेकिन उन्होंने कहा कि जब किसी ने कुछ पूछा तो आपने कहा कि हाजा मिन फजल रब्बी, ये मेरे रब की तरफ से एक नेमत है मेरे लिए, और फिर फरमाते हैं कि ले यबलुवनी, और मेरा रब इसके जरिए से मेरा इम्तिहान लेना चाहता है। तुम ये ना समझो कि मेरे लिए गुरूर की बात है, तुम ये ना समझो कि मेरे लिए तकब्बुर की बात है, बल्कि मेरा रब जो है हाजा मिन फसल रब्बी ले यबलुअनी अशकरू अव अकफरू,
کہ کیا میں اللہ کا شکر ادا کرتا ہوں یا میں اللہ تعالیٰ کا کفر ادا کرتا ہوں. تو یہ دیکھیں یہ حضرت سلیمان کے حوالے سے جو ہماری ساری زندگی کے لیے ہمارے لیے بھی بہت امپورٹنٹ ہے کہ اگر ہمیں کوئی چیز ملتی ہے, اگر ہمیں کوئی چیز عطا ہوتی ہے, اگر وہ علم کی صورت میں ہے, مقام کی صورت میں ہے, کسی پوزیشن کی صورت میں ہے, تو ضروری ہے کہ ہم یہ سمجھیں اس بات کو کہ اللہ کبھی مصیبتوں میں ڈال کر امتحان لیتا ہے اور کبھی نعمتیں عطا کر کے ہمارا امتحان لیتا ہے. سب ہاتھ پڑھ دیجئے ایک مرتبہ. پھر حدیث کے الفاظ ہیں کہ من لا یشکر المخلوق لم یشکر الخالق, جو مخلوق کا شکر ادا نہیں کرتا وہ خالق کا شکر ادا نہیں کر سکتا, جو لوگوں کا شکر ادا نہیں کر سکتا وہ اللہ کا شکر ادا نہیں کر سکتا. تو یہ ریلیشن جو ہے وہ اس لحاظ سے اہم ہے کہ اللہ تعالیٰ ہمیشہ اس بات پر زور دیتا ہے یا میسج ہمیں دیتا ہے کہ دیکھو تم اگر میرے شکر گزار بننا چاہتے ہو تو تم خود پہلے لوگوں کو شکر ادا کرو. اگر تم میری رحمت چاہتے ہو تو میری رحمت تمہیں اس وقت ملے گی جب تم بھی دنیا میں رحم دلی کا ثبوت دو. اگر تم میری مغفرت چاہتے ہو اور ہمیشہ تم مجھ سے دعا کرتے ہو تو میری مغفرت کی اس وقت طلب کرو جب تم بھی زندگی میں دوسروں کو معاف کرنے والے ہو. ایسا نہیں ہو سکتا کہ تم تو معاف نہ کرو اور مجھ سے یہ کہو کہ میں تمہیں معاف کر دوں. ایسا نہیں ہو سکتا کہ تمہارے دل میں رحم دلی کا جذبہ نہ ہو اور تم مجھ سے رحمت کے طلبگار ہو. اسی طرح اللہ تعالیٰ کہتا ہے کہ تم جب تک دوسروں کا شکر ادا نہیں کرتے کبھی بھی تم اپنے رب کا شکر جو ہے وہ ادا نہیں کر سکتے. پھر ایک اور مثال ہمیں تاریخ میں ملتی ہے کہ آپ دیکھیں کہ صرف شکر ادا نہ کرنے کی وجہ سے, اس لیے کہ جو بھی ہمیں فضیلت ملتی ہے اس فضیلت کے اندر یا جو بھی نعمت ہمیں ملتی ہے وہ نعمت کو اگر ہم اس کے مالک بن بیٹھیں, اگر ہم یہ سمجھیں کہ ہم اس کے مالک ہیں اور ہم اس کے آنر ہیں اس میں, اور اگر ہم یہ سمجھیں کہ وہ چیز ہمارے پاس امانت ہے, تو دونوں میں بہت فرق ہے. ہماری اپروچ کی وجہ سے ہمارا ایٹیٹیوڈ بدل جائے گا, ہماری اپروچ کی وجہ سے ہمارا اخلاق بدل جائے گا. اس لیے کہ ہم جب یہ سمجھتے ہیں کہ اگر ہمیں کوئی آج کوئی چیز نصیب ہوئی ہے, کوئی نعمت ہمیں ملی ہے, چاہے وہ پیسوں کی صورت میں ہو, چاہے وہ علم کی صورت میں ہو, چاہے وہ طاقت کی صورت میں ہو, چاہے وہ کسی بھی صورت میں ہو, کوئی بہت بڑی کامیابی ہمارے گھر میں ہے, تو اس صورت میں ہمیں یہ سمجھنا چاہیے کہ ہم اپنے آپ کو مالک نہ سمجھیں, ہم یہ نہ سمجھیں کہ یہ ہماری وجہ سے ہے, ہم میں اتنی صلاحیت تھی, ہم میں اتنی نالج تھی, اس کی وجہ سے ہمیں یہ نعمت ملی ہے. یہی وجہ ہے کہ جب قارون کی بات آتی ہے تو قارون قرآن مجید میں ایک بات نقل کرتا ہے, وہ کہتا ہے کہ انما اوتیتہ, وہ کہتا ہے کہ علا علم اندی, کہ اب یہ قارون کیا کہتا ہے جب قارون سے کسی نے کہا کہ تمہارے پاس اتنا بڑا خزانہ موجود ہے, اتنی طاقت موجود ہے, تو وہ فخر سے کیا کہتا ہے, یہ تو میرے اس علم کی وجہ سے ہے, میری اس صلاحیت کی وجہ سے ہے, یہ میرے دست بازو کے نتیجے میں میں نے یہ سارا خزانہ حاصل کیا ہے. دیکھیں کہ حضرت سلیمان میں اور قارون میں اب فرق دیکھیں. جب حضرت سلیمان کو کسی نے یہ کہا کہ آپ کے پاس اتنی بڑی طاقت موجود ہے تو اس کے جواب میں آپ نے کہا کہ ھذا من فضل ربی, یہ میرا رب میرا امتحان لینا چاہتا ہے. لیکن یہ جواب قارون نے نہیں دیا, قارون نے یہ کہا کہ یہ میں نے کمایا ہے, یہ میری صلاحیت کا نتیجہ ہے. گویا قارون یہ کہنا چاہتا تھا کہ میں اس کا استحقاق رکھتا ہوں, میں ڈیزرو کرتا ہوں, میں مستحق ہوں اس کا, جبکہ اللہ تعالیٰ ہمیں یہ بتانا چاہتا ہے کہ میں تمہیں جو بھی نعمت دیتا ہوں یاد رکھو یہ چیز تمہارے ذہن میں ہونی چاہیے کہ تم اس کا استحقاق نہیں رکھتے تھے, تم اس کو ڈیزرو نہیں کرتے تھے باوجود اس کے کہ تم اس کا استحقاق نہیں رکھتے تھے, لیکن میں نے تمہیں یہ چیز عطا کی ہے تاکہ میں تمہارا امتحان لے سکوں. سب آپ پڑھ دیجئے محمد صلی اللہ علیہ وسلم. ہمارے چوتھے امام ایک مقام پر فرماتے ہیں, بڑی خوبصورت بات ہے, آپ بھی فرماتے ہیں, لا یزاہدنک فی المعروف من لا یشکر ولک فقد یشکرک علیہ. میں اس کو عربی کو نہیں پڑھتا, شروع میں میں نے الفاظ پڑھے. امام علیہ السلام فرماتے ہیں کہ یہ چیز کہ تمہیں کوئی تمہارا شکریہ نہیں ادا کر رہا, کوئی تمہیں اپریشیٹ نہیں کر رہا. اب دیکھیں نا, انسان ڈسہارڈ ہو جاتا ہے کہ جب انسان کوئی محنت کرتا ہے, خدمت کرتا ہے, دوسرے اس کو اپریشیٹ نہیں کرتے, دوسرے اس کا شکر ادا نہیں کرتے,
इतहाई दुख होता है इंसान को और बड़ा दर्द होता है। इसी सिचुएशन को हमारे चौथे इमाम एड्रेस कर रहे हैं, वो ये कहना चाहते हैं कि ला युजाहिदन ना का, ये चीज तुम्हें कहीं मायूस ना कर दे नेकियां करने से। तुम अगर नेकी करते हो, अगर तुम अच्छाई करते हो, अगर तुम्हारा कोई दूसरा शुक्र अदा नहीं करता जिस तक इन नेमतों को तुम पहुंचा रहे हो, जिन तक इस खिदमत को तुम पहुंचा रहे हो, जो लोग आज तुम्हारी वजह से और जो सर्विसेज तुमने प्रोवाइड की हैं उससे लोग फायदा उठा रहे हैं, उससे लज्जत हासिल कर रहे हैं, उससे खुद अपने आप को बेहतर बना रहे हैं, अगर वो तुम्हारा शुक्र अदा नहीं करते तो तुम फिक्रमंद ना हो, तुम अपनी नेकियों को जारी रखो, कहीं ऐसा ना हो कि ये तुम्हें मायूस कर दे। अब हमारे चौथे इमाम एक अजीब बात करते हैं, वो कहते हैं इसलिए याद रखो वो लोग कि जिन तक तुम्हारी नेमतें पहुंचती हैं, जिनको तुम फायदा पहुंचाते हो, अगर वो तुम्हारा शुक्र अदा नहीं भी करते तो याद रखो इसी दुनिया में कुछ ऐसी हस्तियां भी हैं कि जो तुम्हारा शुक्र अदा करती हैं, यानी बावजूद इसके कि उनको फायदा नहीं पहुंचता, उसमें अंबिया भी हैं, उसमें मलाइका भी है, उसमें खुद अल्लाह ताला कहता है कि मैं तुम्हारा शुक्र गुजार हूं अगर तुम नेक काम करोगे। हम तो अल्लाह ताला को कोई फायदा नहीं पहुंचाते, लेकिन अल्लाह ताला कहता है मैं तुम्हारा शुक्रगुजार हूं। और ये भी कहना चाहते हैं इमाम अलैहिस्सलाम कि इस दुनिया में आप देखेंगे आप कोई नेक काम करते हैं, अच्छा काम करते हैं, कुछ वो लोग होते हैं जिनको आप फायदा पहुंचाते हैं और कुछ लोगों को फायदा नहीं होता, लेकिन उन्हें जब पता चलता है कि आपने इतनी बड़ी नेकी की, इतनी बड़ी खिदमत की, तो वो आपका शुक्र अदा करते हैं बावजूद इसके। और फिर इमाम अलैहिस्सलाम फरमाते हैं कि जो सवाब आपको इन अफराद के शुक्र अदा करने की वजह से जो आपको अता होगा कि जिन तक आपका फायदा नहीं भी पहुंचा, वो सवाब उससे कहीं ज्यादा होगा अगर ये लोग तुम्हारा शुक्र अदा कर भी देते, लेकिन इसके बावजूद उन्होंने शुक्र अदा नहीं। थोड़ा सा मैं आगे बढ़ना चाहता हूं कि कल्ब का शुक्र अदा करना, इसके चंद जुमले बात करके इंशाल्लाह अपनी गुफ्तगू को खत्म करूंगा। देखें ये सारी चीजें इंटरलिंक्ड हैं, इंटरकनेक्टेड हैं, यानी जब आप नेमत को पहचानेंगे, नेमत के जरिए से आप नेमत देने वाले तक पहुंचेंगे, तो उसके नतीजे में क्या होगा। मसलन आपको एक नेमत मिली, आपको एक ब्लेसिंग थी, आप तक पहुंची, आपको फायदा हुआ, कोई भी हो सकती है, वो दुनियावी भी हो सकती है, वो स्पिरिचुअल भी हो सकती है, लेकिन उसके नतीजे में आपको खुशी महसूस होती, आपको एक लज्जत महसूस होती, आपको एक स्पिरिचुअल हैप्पीनेस महसूस होती है। ये जो स्पिरिचुअल हैप्पीनेस है, अब इसके जरिए से हम देखते हैं कि कल्ब के शुक्र का क्या मतलब है। इसके तीन लेवल है। एक दफा आप नेमत पर खुश होते हैं, अब देखिए हम बात कर रहे हैं खुशी की, बात कर रहे हैं हैप्पीनेस की। अब आपको पैसे मिल गए कहीं से, आपको अच्छी जॉब मिल गई कहीं से, आपने एजुकेशन मुकम्मल कर ली, तो ये ब्लेसिंग है इन इटसेल्फ, तो अब आप बहुत ज्यादा खुश होते हैं इसके ऊपर। तो पहला लेवल ये है कि ये जो आप खुश होते हैं, क्यों खुश होते हैं, ये जो आप में हैप्पीनेस पैदा होती है वो किस वजह से होती है। इसलिए पैदा होती है कि ये आपके अंदर जो डिजायर हैं, जो वर्ल्डली डिजायर हैं, जो ख्वाहिशे नफ्स हैं, जो आपकी तबीयत है, ये चीज उससे हम आहंग होती है। जब कोई चीज उससे हम आहंग हो जाती है तो आपको खुशी महसूस होती है। लेकिन सवाल ये है कि क्या ये शुक्र है? इसका ताल्लुक शुक्रिये से नहीं है, बल्कि इसका ताल्लुक तो सिर्फ ये है कि आपको एक नेमत मिली और नेमत के बाद आपने जो है खुशी महसूस हुई। अब हम कल्ब की बात कर रहे हैं, हम जबान की बात नहीं कर रहे हैं, हम अकल की बात नहीं कर रहे हैं। तो ये जो है इसमें कौन फायदा उठा रहा है? इसका फायदा हमारा हवाए नफ्स, हमारी ख्वाहिश नफ्स, हमारी वर्ल्डली और मेटीरियलिस्टिक डिजायर्स इस पे खुश होती हैं कि हमें अगर फर्ज करते हैं कि कोई पोजीशन मिल गई, अगर हमें दौलत मिल गई, अगर हमें कहीं से पैसा मिल गया, अगर हमें कहीं से अच्छी गाड़ी मिल गई, अगर हमें दूसरी नेमतें मिल गई, तो ये हमारी हवाए नफ्स से हम आहंग है, तो हमें खुशी महसूस होती है। लेकिन एक और लेवल है
कि जिसको हम कहते हैं शुक्र का लेवल, और फिर एक तीसरा लेवल है, दूसरा लेवल जो है वो नेमत के ऊपर खुश होना नहीं है। बहुत तवज्जो चाहूंगा, अपनी गुफ्तगू को मैं इख्तिताम की तरफ लेके जा रहा हूं। जो दूसरा लेवल है वो नेमत पर खुश होना नहीं है, उसका ताल्लुक हमारी तबीयत से नहीं है, उसका ताल्लुक हमारी ख्वाहिश नफ्स से नहीं है, बल्कि उसका ताल्लुक फेल खुदा से है, अल्लाह ताला के एक्शन और अल्लाह ताला ने इस बात पर कि हमें अल्लाह ताला की तरफ से फला नेमत हमें अता की गई है, तो फिर हमारा कल्ब किस बात पर खुश है? कल्ब इस बात पर खुश है, तवज्जो कीजिएगा, कल्ब अब इस बात पर खुश है कि हमारे रब ने हमको फरामोश नहीं किया है, अल्लाह ताला ने हमें अपनी इनायात से नवाजा है, अल्लाह ताला ने हमें जो है वो रिजेक्ट नहीं किया है, बल्कि अल्लाह ताला ने हमें भी याद रखा है इन नेमतों को देते हुए। जब अल्लाह ताला ने दूसरों को नेमतें तकसीम की हैं, तो उसने हमें भी फरामोश नहीं किया है, बावजूद इसके कि हम इस्तेहकाक नहीं रखते थे, हम मुस्तहिक नहीं थे, हम डिजर्व नहीं करते थे, लेकिन इसके बावजूद अल्लाह ताला का हमारा दिल हमारा शुक्र अदा करता है, और हम इस बात पर खुश होते हैं कि हमें निगलेक्ट नहीं किया गया, हमें रिजेक्ट नहीं किया गया, हमें इग्नोर नहीं किया गया, और हमें नेमतें मिली। मोहम्मद वाले मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम। ये वो शुक्र है कल्ब का कि जिसमें कहा जाता है कि ये सालेहीन का, जो सालेह अफराद हैं कायनात में, लेकिन इसके बावजूद इसमें एक प्रॉब्लम है, और यानी एक लेवल के लिहाज से, और वो ये है कि इस लेवल पर इंसान ये सोच सकता है कि फ्यूचर के हवाले से, जन्नत के हवाले से, जहन्नुम के हवाले से, कि जो है ठीक है कि इसका मतलब है कि मुझे ये नेमत मिली है तो मुझे इसका मुस्तकबिल में किस तरह से फ़ायदा होगा, मेरी आकबत बेहतर होगी, अल्लाह ताला की इनायात मेरे साथ हैं, अल्लाह ताला की रहमत मेरे शामिल हाल है। तो देखें वही चीज़ जो मौलाए कायनात फरमाते हैं कि मैं जहन्नुम के खौफ से इबादत नहीं करता, मैं जन्नत की लालच में इबादत नहीं करता। इंसान के तकवे का एक लेवल ऐसा होता है कि जब इंसान वाकई जहन्नुम के खौफ से इबादत करता है, लेकिन एक तीसरा लेवल है कल्ब के शुक्र का, और ये वो लेवल है कि जो सिवाय औलियाउल्लाह के कोई इस लेवल तक नहीं पहुंच सकता। और वो क्या है? देखिए पहला लेवल क्या था कि हम एक नेमत को देखते हैं और बहुत खुश होते हैं, तो ये तो कोई शुक्र नहीं है। दूसरा लेवल ये था कि हम उस नेमत देने वाले यानी उसके अमल को, उसके फेल को देखते हैं और खुश होते हैं कि हमें इग्नोर नहीं किया गया, अल्लाह ताला ने हमें याद रखा है, अल्लाह ताला ने हमें सजा नहीं दी है। और तीसरा लेवल ये है कि जो औलिया का लेवल है उसमें ये है कि जब हमें कोई नेमत मिलती है तो उस नेमत को देखकर हम इस बात पे हमारा कल्ब खुश होता है कि इस नेमत के जरिए से हम अल्लाह ताला का कुर्ब हासिल कर रहे हैं। तो तकर्रुब इलल्लाह का जो पहलू है वो इसके अंदर पाया जाता है। यही वजह है कि जो औलियाउल्लाह होते हैं, हमारे नजदीक कुछ चीजें नेमतें होती हैं, लेकिन उनके नजदीक हो सकता है वो नेमत ना हो। नेमत वो होती है कि जो इंसान को अल्लाह के रास्ते की तरफ ले जाए, उस पर इंसान शुक्र अदा करता है कि परवरदिगारा तूने ये नेमत दी, और मैं इस नेमत को इस तरह देखता हूं कि परवरदिगारा तेरा शुक्र है, मेरा कल्ब शुक्र अदा करता है, मेरा कल्ब खुश है कि परवरदिगारा मैं इसके जरिए से तेरा कुर्ब हासिल करने के काबिल हो गया हूं। बस अजीजाने मोहतरम, इसी मकाम पर मैं अपनी गुफ्तगू को खत्म करना चाहता हूं कि आप ये देखें कि जब इंसान के जहन में ये हो कि कोई चीज़ इमाम अलैहिस्सलाम, हमारे चौथे इमाम, हम हमेशा कहते हैं ना कि हमारी हम दुआ भी करते हैं एक दूसरे के लिए कि हमारी उम्र में इजाफा हो, आपकी उम्र में इजाफा हो, अल्लाह ताला आपकी उम्र ज़्यादा करें, लेकिन हमारे चौथे इमाम ही कहते हैं कि परवरदिगारा मुझे उस वक्त तक तवील उम्र अता कर अगर ये मेरी उम्र तेरी इताअत में खर्च हो रही, अगर तेरी इताअत के लिए है तो मुझे तू उम्र अता कर, वगरना मुझे ऐसी उम्र की कोई ज़रूरत नहीं। ये है वो फिलॉसफी जिसकी तरफ हम इशारा करना चाहते हैं कि इंसान किसी नेमत को देखे। फ़र्ज़ करें कि आपको कोई दुनियावी चीज़ मिलती,
آپ کو حتیٰ کوئی بہت خوبصورت گاڑی ملتی ہے، کہیں سے پیسہ ملتا ہے، ایجوکیشن ملتی ہے، مقام ملتا ہے، لیکن آپ نے یہ دیکھنا ہے کہ کیا یہ چیز آپ کو خدا سے قریب کر رہی ہے یا یہ چیز آپ کو خدا سے دور کر رہی ہے. اگر یہ چیز آپ کو خدا سے قریب کر رہی ہے تو چاہے وہ دنیاوی چیز کیوں نہ ہو، تو اس کا مطلب یہ ہے کہ آپ کا دل اللہ تعالیٰ کا شکر ادا کر رہا ہے. لیکن اگر وہ چیز آپ کو اللہ سے دور کر رہی ہے، وہ کوئی بھی چیز ہو سکتی ہے، خود قرآن اپنے بارے میں یہ کہتا ہے کہ ظالم لوگ جب مجھے پڑھیں گے تو سوائے خسارے کے کوئی چیز نہیں ہوگی. تو اس کا مطلب ہے قرآن جو ایک نعمت ہے اس پوری کائنات کے لیے، یہی قرآن بعض لوگوں کے لیے جو ہے وہ بجائے اس کے کہ اللہ کے قریب لائے، وہ اللہ سے مزید دور کر دیتا ہے. تو اس سے کوئی فرق نہیں پڑتا کہ وہ کون ہے اور کون سی ذات ہے. نعمت کو دیکھنا یہ ہے کہ ہم کس طریقے سے ہم اللہ کے قریب جاتے ہیں. اگر اہل بیت علیہ السلام سے ہم محبت کرتے ہیں تو وہ ایک وسیلہ ہے، تو کہیں یہ محبت جو ہے ہمیں جو ہے ہماری اسپیڈ کو زیادہ کرتی ہے، ہمیں اللہ تعالیٰ سے کنیکٹ کرنے میں ہمیں اہل بیت علیہ السلام ہماری ہیلپ کرتے ہیں. تو اگر ہم اہل بیت سے محبت کرتے ہیں اور پھر ہم دیکھیں کہ آیا یہ محبت ہمیں اللہ تعالیٰ کے قریب لے کے جا رہی ہے، یا کہیں ایسا تو نہیں کہ ہماری جو اپروچ ہے وہ ٹھیک نہیں ہے اور اس کی وجہ سے ہم ایک ہی جگہ پر اسٹک ہو گئے ہیں، تو یہ چیز جو ہے وہ ضروری ہے. جب ہم اس مقام پر آتے ہیں عزیزان محترم، تو میں آپ کو شب عاشور میں لے کے جانا چاہتا ہوں. آپ یہ سوچئے کہ وہ کون سی نعمت تھی کہ جو عاشورہ کی رات شب عاشور جو ہے وہ اصحاب امام حسین علیہ السلام جس کو نعمت تصور کر رہے تھے، وہ کیا نعمت تھی مجھے بتائیں. امام حسین علیہ السلام کو آپ نعمت سمجھتے ہیں کہ وہ نعمت تھی ان کے لیے؟ کیا قتل ہونا ان کے لیے نعمت تھی، کل شہید ہو جانا ہے؟ لیکن ان کا دل خوش تھا. ان کا دل کس لیے خوش تھا؟ اس لیے کہ وہ ساری چیزیں جس کو دوسرے نعمت نہیں سمجھ رہے تھے، اصحاب امام حسین علیہ السلام اس کو قرب الہی کا ذریعہ سمجھ رہے تھے. وہ کربلا کا واقعہ، وہ امام حسین کی شخصیت، وہ اس وقت کے حالات، وہ نواس رسول کا دشمنوں میں گھر جانا، یہ کوئی شخص اس کو نعمت نہیں کہہ سکتا. صرف وہی کہہ سکتا ہے کہ جن کا تعلق اولیاء اللہ سے ہو، جو یہ جانتے ہوں کہ آج حسین ابن علی کا وجود جو ہے وہ ہمارے لیے اس لحاظ سے نعمت ہے کہ ہم اپنے امام کے ذریعے سے اپنے رب کا قرب حاصل کرنے کے قابل ہیں. آپ یہ دیکھیے کہ شب عاشور جو شب تھی، کس طریقے سے عبادت میں شب کو گزارا گیا. عزاداروں، تاریخ یہ بتاتی ہے کہ جناب زینب سلام اللہ علیہا بڑی بیتابی کے ساتھ اپنے بھیا کا انتظار کر رہی ہیں، اس لیے کہ آخری مذاکرات جو ہیں وہ نویں کے دن عمر سات سے ہو رہے ہیں، اور شہزادی زینب جو ہیں وہ انتظار کر رہی ہیں، بے چینی میں اور مسترب ہیں. اور جب امام حسین علیہ السلام خیمے میں داخل ہوتے ہیں تو بی بی زینب نے ان سے پوچھا کہ بھیا کیا خبر لے کر آئے، یہ کہنا تھا. تو امام حسین علیہ السلام نے کہا کہ بہن زینب، اب جو ہے صلح کے تمام راستے بند ہو چکے ہیں، تمام راستے مسدود ہو چکے ہیں. زینب، کل جب عاشور کا سورج غروب ہوگا تو ہمارے سورج خون اور خون میں ڈوب جائیں گے، اور آل محمد کی قربانیوں کا ٹائم ہے. بس عزاداروں، یہ کہنا تھا کہ بیویوں نے اپنے بچوں کو تیار کرنا شروع کر دیا، اور حضرت زینب سلام اللہ علیہا نے اپنے دونوں بچوں اون و محمد کو اپنے پاس بلایا اور کہا کہ میرے بچوں، دیکھنا کل جب میدان جنگ میں کہیں ایسا نہ ہو کہ تلواروں کی چمک سے تم خوف میں مبتلا ہو جاؤ اور مجھے شرمندگی کا سامنا کرنا پڑے. میرے بچوں، کیا تمہیں یاد ہے کہ تم جعفر تیار کے پوتے ہو؟ میرے بچوں، کیا تمہیں یاد ہے کہ تم حیدر کرار کے نواسے ہو؟ میرے بچوں، کیا تمہیں اپنے دادا کے جہاد یاد ہے؟ کیا تمہیں اپنے نانا کا جنگ تمہیں یاد ہے؟ کل جب میدان ہو اور حشر کا وقت ہو تو کہیں ایسا نہ ہو کہ تم مجھے شرمندہ کر دینا. عزاداروں، اس کے بعد تاریخ یہ بتاتی ہے کہ یہ اون و محمد، یہ بچے اپنے ماموں کے پاس جاتے ہیں اور بار بار التجا کرتے ہیں کہ ماموں، ہمیں جنگ پر جانے کی اجازت دیجئے، ہمیں میدان میں جانے کی اجازت دیجئے. لیکن عزاداروں، حسین بچوں کو اجازت نہیں دیتے. بچے جب آتے ہیں اپنی ماں کو دیکھتے ہیں تو زینب نے یہ کہا کہ تم ابھی یہیں پر موجود ہو، میں نے تو اپنے بھیا پر قربان ہونے کے لیے تمہیں بھیجا تھا. تو کہا کہ اماں، ہم مرے ماموں ہمیں اجازت نہیں دیتے، ہم چاہتے ہیں کہ میدان میں جائیں. یہ سننا تھا کہ زینب
زینب ایک مرتبہ تڑپ کر اپنے بھیا کے پاس گئی کہ بھیا میں آپ سے یہ پوچھنا چاہتی ہوں کیا کوئی زینب نے آج تک آپ سے کوئی تقاضا کیا؟ بھیا کیا زینب نے کبھی آپ سے کوئی گزارش کی؟ آج زینب آپ سے یہ گزارش کرنا چاہتی ہے کہ بھیا میرے بچوں کو میدان جہاد میں جانے کی اجازت دیجیے۔ عزتدارو بچوں کو اجازت ملی اور جب جنگ کے لیے شہزادی زینب اونو محمد کو بھیج رہی تھی تو زینب نے یہ کہا میرے بچوں دیکھو جب تم جنگ کرو اور جب تم اپنے شجاعت کے جوہر دکھاؤ تو تم دیکھو کہیں ایسا نہ ہو کہ تم لڑتے لڑتے دریائے فرات تک پہنچ جاؤ تو اس وقت دریائے فرات کی طرف منہ موڑ کر مت دیکھنا اس لیے کہ تمہارا بھائی علی اصغر خیمے میں پیاسا ہے تمہاری سکینہ خیمے میں پیاسی ہے۔ عزتداروں یہ بچوں نے جنگ کی اور یہ کہتے تھے کہ ارے جب تک ہم زندہ ہیں دین خدا لاوارث نہیں ہو سکتا۔ ادھر بچے جنگ کر رہے ہیں اور ادھر تلواروں سے ان کو زخم لگ رہے ہیں۔ عزتداروں تاریخ یہ بتاتی ہے پھر وہ وقت آیا جب یہ بچے گھوڑے سے زمین کربلا پر گرے اور ایک مرتبہ امام حسین نے بچوں نے مولا پکارا امام حسین ان کی مدد کو پہنچے۔ بچے جب اس دنیا سے چلے گئے عباس کو بلایا عباس میں اکیلا بچوں کے لاشیں نہیں لی جا سکتا۔ ایک مرتبہ عباس مدد کو آئے اور بچوں کے لاشیں خیمے میں رکھ دیے۔ ادھر فضہ زینب کے پاس آئیں کہا کہ بی بی آپ کے لال آ گئے ہیں۔ یہ سننا تھا کہ زینب نے کہا ارے میں نے اپنے بچوں کو واپس آنے کے لیے نہیں بھیجا تھا میں نے تو بھیا پر قربان ہونے کے لیے بھیجا تھا۔ یہ سننا تھا کہ اماں فضہ نے کہا بی بی دیکھیے تو صحیح یہ بچے کس حالت میں آئے ہیں۔ ایک مرتبہ تاریخ یہ لکھتی ہے کہ زینب نے سجدہ شکر ادا کیا ارے میں نے جس کو اپنے بھیا پر قربان کر دیا اب میں اس کو کیا دیکھوں۔ عزتداروں یہ وہ زینب تھی جو بچوں کی لاشیں بھی دیکھ نہیں لیکن تاریخ یہ بتاتی ہے جب علی اکبر کی لاش آئی تو یہی زینب تھی جو تڑپ کر خیمے سے نکلی اور خود کو علی اکبر کی لاش پر گرا دیا۔ عزتداروں دربار یزید میں جب سب بیبیاں اپنے اپنے بچوں کے سروں کے پاس بیٹھی تھی تو دو سر ایسے تھے کہ جس کے پاس کوئی نہیں تھا تو کسی نے کہا کیا ان کی ماں موجود نہیں ہے تو ایک مرتبہ زینب نے تڑپ کر کہا ارے یہ میرے بچے ہیں مگر میرا حسین۔ عزتداروں یہ وہ دو مظلوم بچے ہیں کہ جن کو ماں کا رونا بھی نصیب نہ ہوا۔ اللہ لعنت اللہ علی قوم الظالمین سيعلم الذين ظلموا أي منقلب ينقلبون۔ اللهم اغفر للمؤمنين والمؤمنات والمسلمين والمسلمات الأحياء منهم والأموات تابع بيننا وبينهم بالخيرات إنك مجيب الدعوات إنك على كل شيء قدير برحمتك يا أرحم الراحمين۔